बरसात का मौसम है तो ये 5 फ्रूट जरूर खाना, ह्यूमिडिटी भी मिलेगा और स्वाद भी। पहला जामुन, ब्लड शुगर कंट्रोल और डाइजेशन के लिए बेस्ट है। दूसरा आंवला, विटामिन सी का पावर हाउस, बारिश में बीमारियों से भी बचाता है। और तीसरा पपीता, स्टोमक क्लीन करता है, डाइजेशन स्ट्रॉन्ग बनता है। चौथा अनार, ह्यूमिडिटी बूस्ट और स्किन के लिए फायदेमंद है। और पांचवा नाशपाती, हाइड्रेशन के साथ साथ सीजनल एलर्जी से भी बचाता है। बारिश में हेल्दी रहना है तो ये 5 फ्रूट को डाइट में जरूर शामिल करें। ऐसे और रियल फार्मिंग हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो करें मेरे चैनल को। मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। थैंक यू।